दोस्तों, अगर आप नई या पुरानी सर्दी जुकाम से परेशान हैं और आप बिना कोई साइड इफेक्ट फ्री में घर बैठे उसका इलाज करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ज़रूर से देखें। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका फास्ट आयुर्वेदा परिवार में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको दो चीज़ बताता हूँ। एक तो जब भी हम सर्दी जुकाम के इलाज की बात करते हैं तो उसके लिए हमें घरेलू उपाय या आयुर्वेदिक दवाई का ही सहारा लेना चाहिए, क्योंकि जब भी हम एलोपैथिक दवाई लेते हैं तो उसका कुछ समय के लिए तो हमें ठीक हो जाता है, पर बाद में फिर से वो प्रॉब्लम आने की शुरू हो जाती है। और दूसरी बात यह है कि उसकी साइड इफ़ेक्ट भी है। ठीक है दोस्तों, तो आज हम इस वीडियो में सर्दी जुकाम के लिए सबसे बेस्ट घरेलू उपाय, उसके बाद हम कौन सी आयुर्वेदिक दवाई का भी साथ में सेवन कर सकते हैं उसके बारे में जानेंगे। आयुर्वेदिक दवाई जानने के बाद उसमें आयुर्वेद में जो पंचकर्म चिकित्सा बताई उसके बारे में जानेंगे, और सर्दी जुकाम जब हो जाती है या ना हो उसके लिए कौन कौन सी सावधानी या परहेज रखनी चाहिए उसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम सर्दी जुकाम का इलाज के लिए घरेलू उपाय के बारे में जानते हैं। सबसे बेस्ट उपाय है मधु या शहद। मधु या शहद आयुर्वेद में बताए हुए वात, पित्त, कफ, इनमें से कफ दोष को ठीक करता है। अब आप अच्छी तरह से जानते हैं कि कफ ही है जो सर्दी जुकाम के लिए जवाबदार है। आपको सिंपल है, सुबह शाम 2 चम्मच शहद खाने के पहले या खाने के बाद लेने से सर्दी जुकाम में बड़ा आराम मिलता है। अगर दोस्तों आपको कोई सर्दी जुकाम की कोई दवाई चल रही है तो उसके साथ भी अगर आप शहद लेते हैं तो उसमें भी दवाई की जो इफेक्ट है वो बढ़ जाएगी। दूसरा उपाय है तुलसी। हमारे शास्त्रों में तुलसी को बहुत ही महत्वपूर्ण बताया। सच में तुलसी बहुत सारे रोगों को ठीक करने में एवं रोगों से बचाने के लिए रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाती है। आपको सुबह शाम 10 से 20 पत्ती तुलसी की जो पत्तियां है उसका रस निकाल कर लेना है। इससे भी जो रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ेगी एवं आपका जो कफ है वो कम होगा। सर्दी जुकाम के लिए बेस्ट उपाय है। तीसरा उपाय गिलोय का रस। गिलोय वैसे तो आसानी से मिल जाता है, अगर आपको गिलोय नहीं मिलता है तो आप गिलोय का चूर्ण भी ले सकते हैं। गिलोय का चूर्ण न केवल ये सर्दी जुकाम में बल्कि लीवर जैसी कई बड़ी प्रॉब्लम है उसमें भी काम करता है। बिल्कुल दोस्तों सिंपल है, आप पानी के साथ गिलोय ले या फिर शहद के साथ भी ले सकते हैं। दोस्तों अगला हमारा घरेलू उपाय है हल्दी। अभी हल्दी हमारे हर किसी के किचन में मिल जाती है, तो आपको क्या करना है, गुनगुने पानी या दूध के साथ 2-2 चम्मच हल्दी सुबह या शाम लेनी है। आप हल्दी को शहद के साथ भी ले सकते हैं। इससे क्या होगा, आपका हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी ओबेसिटी, एंटी कैंसरस ऐसे कई सारे तत्व पाए जाते हैं और ये कफ को भी ठीक करती है, तो आपके लिए सर्दी जुकाम में बड़ा आराम देती है। जब गले में टॉन्सिल हो जाता है तब हल्दी, नमक और गुनगुने पानी के साथ गार्गलिंग करते हैं तो उससे भी हमें बड़ा आराम मिलता है। अब आपको जब भी ज़रूरत पड़े तो आप उसके साथ गुनगुना पानी पिए। गुनगुना पानी भी उसको ठीक करता है, मतलब कि जो हमारा जो कफ है उसको ठीक करेगा। अगला उपाय दोस्तों सीतोपलादी चूर्ण। सीतोपलादी चूर्ण कफ के सभी प्रकार के रोगों में सबसे बेस्ट है। आपको 1 चम्मच सीतोपलादी चूर्ण को 2 चम्मच शहद के साथ सेवन करना है। अगला उपाय दोस्तों नीम का रस। नीम का रस कड़वा और कषाय होता है, कफ के सभी प्रकार के रोगों में बहुत ही अच्छा काम करता है। उसके साथ साथ स्किन का जो भी रोग है और बुखार वगैरह भी जो रोग है उसमें भी ये काम करता है। नीम का रस लेना थोड़ा आपको अगर पसंद नहीं तो आप नीम का चूर्ण ले। अगर आप रस लेते हैं तो 10 से 20 ml ले, और चूर्ण लेते हैं तो 1 से 2 ग्राम आप ले सकते हैं। पंचकर्म चिकित्सा में नस्य कर्म और वमन कर्म चिकित्सा है। नस्य कर्म में आपको नाक में अपना जो नोस्ट्रिल है उसमें
औषधि युक्त घृत या तेल डालना होता है। और अगर वो आप घर पे करते हो और आपको कोई ज़्यादा मतलब समझ में नहीं आ रहा, तो आप अणु तेल से नशे करें। बाकी आपको अच्छे आयुर्वेदिक डॉक्टर को मिलकर उसके बारे में ज़्यादा जान सकते हैं, या फिर हमें भी आप पूछ सकते हैं। और वमन कर्म है, वमन कर्म तो दोस्तों आप घर पे नहीं कर सकते क्योंकि ये थोड़ा रिस्की कर्म होता है, तो इसके लिए आपको कोई अच्छे सरकारी या प्राइवेट आयुर्वेदिक हॉस्पिटल में जाना पड़ता है। अब दोस्तों हमने इतने सारे घरेलू उपाय देखे, पर आपको लगता होगा कि आपके लिए बेस्ट घरेलू उपाय क्या है। तो आपको क्या करना है, हर सुबह 1 चम्मच सीतोपलादी चूर्ण को 3 चम्मच शहद के साथ लेना है। दूसरा ये हो गया हमारा, तुलसी की 10 से 20 पत्तियों का रस पीना है, और गुनगुने पानी या दूध में, मतलब उबाले हुए दूध में हल्दी डालकर पीना है। मतलब आपको 3 काम करने हैं, ज़्यादा कुछ आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब सर्दी जुकाम के लिए आयुर्वेदिक दवाई कौन सी है। मान लो कि आपने सर्दी जुकाम के लिए, आप बहुत समय से आपको सर्दी जुकाम है और आप परेशान हैं, ठीक है, अभी आपको घरेलू उपाय से ठीक नहीं हो रहा, तब आयुर्वेदिक दवाई की ज़रूरत पड़ती है। तो हम उदाहरण के रूप में कुछ आयुर्वेदिक दवाई के बारे में भी जान लेते हैं, जैसे कि व्यवसादी वटी है, लक्ष्मी विलास रस है, त्रिभुवन कीर्ति रस है, वासादी घन वटी है, हरिद्राखंड वटी है, कोपलेट वटी है, कोफांतिका सिरप है वगैरह। दोस्तों आप कोई भी आयुर्वेदिक दवाई अपने आप से मत लीजिए प्लीज़, क्योंकि अगर आप गलत तरीके से लेते हैं तो उसकी साइड इफ़ेक्ट बहुत ही ज़्यादा होती है। तो आप किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर को पूछ लें, या आप हमें भी बिल्कुल पूछ सकते हैं, हम आपको जवाब देने का पूरा प्रयास करेंगे, ठीक है। अभी हम सर्दी जुकाम में परहेज या सावधानी कौन कौन सी रखनी है, जिससे हमें अगर सर्दी जुकाम है तो वो तुरंत ठीक हो जाए, और जिनको नहीं है वो उनको सर्दी जुकाम बार बार ना हो, इसके लिए हमें कुछ सावधानी के लिए ध्यान रखना है। जैसे कि पीने के लिए उबले हुए पानी का ही प्रयोग करें, ठीक है। फ्रिज की कोई भी चीज़ का प्रयोग ना करें। घर का हल्का और गर्म खाना ही खाएं। दोस्तों हल्का और गर्म खाना, हल्का शब्दों को भी आप ठीक से ध्यान में रखें, क्योंकि जो गुरु खाना होता है ना, वो कफ को बढ़ाता है। फल या फ्रूट से हो सके तो दूर रहे। लगभग सभी प्रकार के फल फ्रूट आप सर्दी जुकाम में के समय मत लें, क्योंकि उससे कफ बढ़ता है। बेकरी या बाहर की कोई भी प्रोडक्ट को खाना नहीं चाहिए। बेकरी के प्रोडक्ट में क्या क्या है, बिस्किट भी आते हैं, ब्रेड वगैरह भी आती है, ठीक है। छींक आने के समय नाक पर रुमाल रखें ताकि दूसरों को इन्फेक्शन ना फैले, यदि हमारे के पहले उठ जाए, क्योंकि सूर्योदय से पहले उठते हैं तो हमारी रोग प्रतिरोधक शक्ति अच्छी तरह से बढ़ जाती है। और मान लो हम हफ्ते में बीमार पड़ते हैं तो वो थोड़ा कम हो जाता है, ठीक है, उससे फर्क पड़ता है। बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। अभी भी अगर आपको कोई प्रश्न है तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर हमें पूछिए, हम आपको जवाब देने का पूरा प्रयास करेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कर देना। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। हर बार आकर हमारे वीडियो देखने के लिए और अपने परिवारजन को दिखाने के लिए आपका दिलपूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय